नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के घरेलू उपाय। दोस्तों, कई बार सर्दी जुकाम होने पर खांसी की समस्या हो जाती है। दवाइयों का सेवन करने से सर्दी जुकाम तो ठीक हो जाता है, पर खांसी की समस्या रह जाती है। सूखी खांसी होने पर बहुत परेशानी होती है। इससे गले और पसलियों में दर्द होने लगता है। कफ सिरप पीने के बाद भी सूखी खांसी की समस्या ठीक नहीं होती। आज मैं आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगी जिसका सेवन करने से आपकी खांसी की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। आइए जानते हैं। नंबर 1, अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो दिन में 3 बार 1 चम्मच शहद का सेवन करें। ऐसा करने से आपको खांसी की समस्या से आराम मिलेगा। नंबर 2, पिसी हुई काली मिर्च को घी में भूनकर खाने से सूखी खांसी की समस्या ठीक हो जाती है। नंबर 3, अगर आप सूखी खांसी की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो प्याज के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार सेवन करें। ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। नंबर 4, आधा कप उबले पानी में 1 चुटकी हल्दी और पिसी हुई काली मिर्च डालकर चाय की तरह पिएं। रोजाना इसका सेवन करने से सूखी खांसी की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इन्हीं सब उपाय को करने से आप सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी? प्लीज लाइक व कमेंट करें और मेरी नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।